तीन सहेलियां सड़क किनारे खड़े होकर इस राजकुमार को देख रही थीं। पहली सहेली ने मजाक में कहा कि अगर इस राजकुमार से उसकी शादी हो जाए तो वो उसे हर दिन साफ कपड़े देगी। दूसरी ने कहा कि वो उसे मखमली बिस्तर पर सुलाएगी। लेकिन तभी सबसे छोटी लड़की ने कुछ ऐसा कहा कि सब हैरान रह गए। इस छोटी लड़की ने कहा कि वो इस राजकुमार को 2 सुनहरे बालों वाले बच्चे देगी। ये सुनते ही इस राजकुमार ने अपनी बग्घी रुकवाई और तुरंत इस लड़की को महल ले जाकर उससे शादी कर ली। कुछ ही समय में ये राजकुमार एक शक्तिशाली राजा बन गया। जल्द ही महल में किलकारियां गूंजने वाली थीं, लेकिन तभी इस राजा को युद्ध पर जाना पड़ा। उसी समय एक दुष्ट चुड़ैल जो इस लड़की से जलती थी, मौके की तलाश में थी। जब इस लड़की ने 2 सुनहरे बालों वाले बच्चों को जन्म दिया तो उस चुड़ैल ने बच्चों को बदलकर वहां 2 पिल्ले रख दिए। युद्ध से लौटे इस राजा को जब ये पता चला तो गुस्से में उसने इस लड़की और उन जानवरों को झील में फेंकने का हुक्म दे दिया। सैनिकों ने तुरंत आदेश का पालन किया। दूसरी तरफ चुड़ैल ने उन दोनों राजकुमारों को नदी के किनारे दफना दिया। समय बीतता गया और जहां राजकुमार दफन थे वहां 2 सुनहरे नाशपाती के पेड़ उगाए। ये राजा अक्सर उन पेड़ों के नीचे बैठना पसंद करता था, जिससे चुड़ैल डर गई। उसने अपनी बेटी के जरिए इस राजा को भड़काया और उन पेड़ों को कटवा दिया। पेड़ों की लकड़ी से 2 बिस्तर बनाए गए, लेकिन चुड़ैल की मुसीबतें कम नहीं हुई। एक बकरी ने उन पेड़ों की टहनियां खा ली और उसने 2 सुनहरे मेमनों को जन्म दिया। चुड़ैल ने फिर चाल चली और इस राजा से कहकर उन मेमनों को भी मरवा दिया। जब मेमनों का मांस झील के किनारे धोया जा रहा था तो 2 टुकड़े पानी में गिरकर सुनहरी मछलियों में बदल गए। जब एक मछुआरे ने उन मछलियों को पकड़ा तो जमीन पर गिरते ही वे 2 सुंदर युवक बन गए। उन्होंने मछुआरे से विनती की कि वे उन्हें इस राजा से मिलवा दे। महल पहुंचकर दोनों भाइयों ने एक कविता के जरिए अपनी पूरी दास्तान सुनाई। उन्होंने बताया कि इस राजा की पत्नी आज भी जीवित है और एक बड़ी मछली के पेट के अंदर सुरक्षित है। इस राजा ने बिना देर किए झील से मछली निकलवाई और उसका पेट चीरा। पूरे 17 साल बाद ये राजा अपनी पत्नी और बच्चों से दोबारा मिला। उसने उस दुष्ट चुड़ैल को कड़ी सजा दी और मछुआरे को ढेर सारा सोना देकर मालामाल कर दिया। आखिर में ये पूरा परिवार फिर से एक साथ खुशी खुशी रहने लगा।